हेलो गाइस, तो आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह आपको अपने ड्राफ्ट में पड़े रील्स को अपलोड कर सकते हैं विद ओरिजिनल प्रोफाइल म्यूजिक पेज पर एंड विदाउट फेसिंग अ प्रॉब्लम ऑफ साउंड बैड साउंड क्वालिटी। सबसे पहले आपको करना कुछ नहीं है, विदाउट टाइम वेस्टिंग चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपना इंस्टा ओपन कर लेना है। आपको अपना इंस्टा ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, आपको सिंपली अपने प्रोफाइल पेज पर क्लिक कर देना है, जो कि यहाँ पे होता है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा आपके प्रोफाइल का। इसका ऑप्शन होगा रील्स के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ड्राफ्ट और आपके रील्स शो हो रहे होंगे। आपको सिंपली ड्राफ्ट पे क्लिक करने से पहले आपको मैं एक बात बता दूं कि आपने जिस सॉन्ग पे अपना रील्स बनाया था और ड्राफ्ट में सेव किया हुआ था, सबसे पहले आपको उस साउंड को यानी उस सॉन्ग को सिलेक्ट करना है, उसे ढूंढना है, मतलब ढूंढना है, उसको ढूंढ के उसको सेव करना है ताकि आपको ज़्यादा प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े ज़्यादा उसको ढूंढने में। आपको उसको ढूंढने में ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना ना पड़े। आपको मैं करके बताता हूँ। मान लीजिए ये रील्स मैं अपने ड्राफ्ट में सेव कर रखा हूँ और यही सॉन्ग पे बनाया हुआ है। मैं इस सॉन्ग को सबसे पहले सेव कर लेता हूँ ड्राफ्ट में जाने से पहले। यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कि ये सेव का ऑप्शन है यहाँ पर। अगर मैं इसको सेव कर लेता हूँ तो मुझे बड़े आसानी से मिल जाएगा ये वहाँ पर ड्राफ्ट में, वरना आपको सॉन्ग ढूंढना पड़ेगा और उसको लिरिक्स से मैच करना पड़ेगा, बहुत प्रॉब्लम होगी। आपको प्रॉब्लम फेस करना ना पड़े, आपको इसलिए ट्रिक बता दे रहा हूँ कि आपको कोई भी सॉन्ग सबसे पहले सेव कर लेना है। कोई भी सॉन्ग आपके लिए बेटर यही रहेगा कि आपको कोई भी सॉन्ग सबसे पहले सेव करना ज़रूरी है, ठीक है। आपको सबसे पहले सेव करना है। मैंने ये सेव कर लिया। सेव करने के बाद आपको वापस से अपने प्रोफाइल पेज पे आना है और ड्राफ्ट पे क्लिक कर देना है। ड्राफ्ट पे क्लिक करने के बाद आपके जो रील्स है वो शो होने लगेंगे जो आपने ड्राफ्ट में सेव किए थे। आपको अपने रील्स पे क्लिक करना है। अपने रील्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ एडिट का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा ब्लू कलर का, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। सिंपली कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आने लगेगा आपके रील्स का। आप देख सकते हैं कि कितना बैड क्वालिटी और घटिया क्वालिटी का जो ये म्यूज़िक बज रहा है, आप सुन सकते हैं। गाइज़, इसी प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आपको अपने यहाँ पर म्यूज़िक का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, इस पर टैप करना है और आपको यहाँ पे आपको गाना सेलेक्ट करना है, फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आपको यहाँ पे म्यूज़िक पे क्लिक करना है। गाइज़, म्यूज़िक पे क्लिक करने के बाद आपके पास 3 ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, कंट्रोलर्स, वॉइस कवर एंड सेव्ड। आपको इन सेव पे क्लिक कर लेना है आपको, ताकि जो आज तक के जितने भी आपने सॉन्ग सेव कर रखे होंगे वो सब उसमें मिल जाएंगे आपको। जो अभी मैंने सॉन्ग सेव किया था वो मुझे इसमें मिलेगा। आपको इस सेव को क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद मैंने अभी ये वाला सॉन्ग सेलेक्ट किया था, चले आना, स्लोट वर्जन में है, मैंने इसको सिलेक्ट किया था। आपके अपने सॉन्ग पे सिलेक्ट करना है और उसको डन कर देना है। कि जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये कितना नीट एंड क्लीन वॉइस सॉन्ग का नज़र आ रहा है और सुनने में मज़ा आ रहा है। आपको इसी तरह आपको सेट करना है और ये ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा। आपको फिर सिंपली आपको अपना जो रील्स है वो अपलोड कर देना है, बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने मेन प्रोफाइल पेज पर ही जाएगा। सिंपली आज की वीडियो यही तक। अगर आपको मेरी ये वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना बिल्कुल भी। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।